क्या परिंदों की मुहबद भी इंसानों की तरह रस्म, रिवास और उसीनों की पाबंध होती है क्योंकि जहां तक मैंनी जाना है मुहबद तो अगूरेपन में ही कयामत होती है मुकमल तो बस मौत होती है कैसा अंदाज है या नजर अंदाज है जो डरती हूँ मैं किसी और का हाथ थामने से अगर कभी वो तनहा मिल गया मुझे तो क्या जवाब दूंगी उसे ये मेरा अंदाज है या नजर अंदाज है वो छोड़ गया मुझे ये अधूरा इश्क भी कमार का होता है छोटे बाद, वफाई इश्क, रूह गुलाम, काली जिन्दगी और हसीन मौत देता है एक बात है जो समझ में नहीं आती कि ये जो इश्क है इसको हर शायर ने इतना बड़ा चड़ा कर क्यों लिखा है जबकि इसने तो हमेशा दुखी दिया है वो कहते हैं मेरे पास रहो, मेरे इश्क में दिन रात रहो मेरे पास रहो, मेरे साथ रहो, मतलब बर्बाद थे, बर्बाद हो और बर्बाद रहो जब मेरा बेक अब हुआ था, तो बेचैन इस कदर थी कि सोई ना रात भर पलकों से लिख रही थी तेरा नाम चांद पर पूछा जो हमने किसी और के होने लगे हो क्या, वो मुस्कुरा के बोले पहले तुम्हारे थे क्या आधा लिखूंगी पर हर बात लिख दूंगी तुम बेवफा न कहना पीठ पीछे बढ़ना कलं उठाई और तुम्हारी आवकात लिख दूंगी अक्सर मंदिर में जाया करते तो उस पर लिखी है अक्सर मंदिर में उसको किसी की तलाश रख दी थी सिंदूर लगाता हमेशा मेरे माथे पर था मगर नजरे हमेशा मेरी माहिए पर हुआ करते कि मुझे अंधेरा दे कर किसी और को रोशन कर रहा है वो क्या ये सफर भी पहली राख तक का है या इस पार अखंद कर रहा है वो जो रड़के खुसन पे मरते हैं उनके लिए मैं कुछ कहना चाहती हूँ खुसन को समझने में उम्र चाहिए जाना दो गड़ी की चाहत में लड़किया नहीं खुला करती है अपी आजकल चल रहा है ना बहुत प्रोटेस प्रोटेस तो उस पे कुछ लिखना चाहा कि चाय की दुकान पर याराना गजब का देखा मैंने राम की उधारी रहीं को चुकाते देखा एक बात अधूरी रह गई थी मुझे बस इतना पूछना है कि प्यार के उन लभों का जादू क्या तुम पर भी चला क्योंकि मुझे पर तो चला एक शाम दर्वाजे पे मेरी मौद आई फिर से मुझे पाने की गुंजाईश हुए अब कोई बताओ उसको अभी अभी तो बाहर निकले हैं हम उस मीठे सदमे से और वो चाहते हैं कि फिर से पराई आग में उंगलियां जलाएं हम अपने आस्मों से जलाती हूँ जिन्दियों को मैं उनको फूक की हवा देता है वो हर रोज मेरी आँख में आसू का काजिल सजाता है वो मेरे सपने को तोडने का आसू मुझे छोडने का आसू देता है वो दिर एयादा तुझे हुआ क्या आखिर इस दर्द की दवा है क्या याई लाही ये माजरा क्या याई लाही ये माजरा क्या तिदायदे ना लब तिदाय इश्क है रोता है क्या करता है बच्छपन के खिलोने सा कहीं छुपा लो तुम्हें आसो बहाओं पाओं पट्कूं और पालो तुम्हें उजड़ी दुनिया को बसाया है जरा देखो तो गम की महफिल को सजाया है जरा देखो तो तुम समझते हो शेर कह रही हूँ मैं अपने जखमों से खेल रही हूँ जरा देखो तो दिल पे आए हुए इल्जाम से पहचानते हैं लोग अब मुझे बेवफा के नाम से जानते हैं दिल पे आए हुए इल्जाम से पहचानते हैं लोग अब मुझे बेवफा के नाम से जानते हैं तो बतादू उन्हें बेवफा कहने से पहले मेरी रग रग का खून निचोड लेना कत्रे कत्रे से वफा ना मिले तो बेशक मुझे छोड़ देना शुक्रया क्या कसूर था मेरा क्या कसूर था मेरा जो मुझे जन्दा जला दिया मेरे इश्क से ही तो मिली थी तेरे खुस्न को ये शोहरत परना तेरा जिक्र ही कहा था मेरी दीवानगी से पहले फिर भी तुने हवस मिटाई अपनी और मुझे मौत के घाट उतार दिया ए इश्क देख तुने तो मेरा तमाशा ही बना दिया खदम हो गई कहानी अब तो बस कुछ अलफाज बाकी है शायरी कहते हो जिसको तुम वो मेरी किसी से अदूरी मुलाकात बाकी है एक अदूर इश्क की मुकमल सी याद बाकी है एक अदूरी मुलाकात बाकी है